फैक्ट नंबर 1, गिद्ध 11,000 मीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2, बम्बलबी बैट सिर्फ 1.1 ग्राम वजनी और 1.14 सेंटीमीटर लंबी होती है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया का सबसे जहरीला जानवर मार्बल कोन स्नेल है। फैक्ट नंबर 4, सबसे बड़ा मकड़ी का जाला 28 मीटर चौड़ा और 34 मीटर लंबा हो सकता है। फैक्ट नंबर 5, सांप 24 घंटे में करीब 16 घंटे तक सोते हैं। फैक्ट नंबर 6, दुनिया में कीड़ों की 10 लाख से अधिक प्रजातियां हैं। फैक्ट नंबर 7, हमिंग बर्ड सिर्फ 5 से 6 सेंटीमीटर लंबी और 2 ग्राम वजनी होती है। फैक्ट नंबर 8, स्लग की 4 नाक होती हैं। फैक्ट नंबर 9, ब्लू व्हेल 33 मीटर लंबी और 180 टन वजनी हो सकती है। फैक्ट नंबर 10, ब्राजील को सांपों का देश कहा जाता है।